साउंड ऑफ ओ डब्ल्यू या ओ डब्ल्यू का उच्चारण। ओ डब्ल्यू का उच्चारण जैसा कि इस फिगर में दिखाया गया है। टी कॉन्सोनेंट या व्यंजन के बाद ओ डब्ल्यू, ओ डब्ल्यू, ओ डब्ल्यू के बाद फिर से कॉन्सोनेंट व्यंजन, फिर से कॉन्सोनेंट व्यंजन। तो टी और एन दोनों कॉन्सोनेंट के बीच में ओ डब्ल्यू आया है, तो ओ डब्ल्यू का उच्चारण आउ से होता है। जब दो कॉन्सोनेंट के बीच में ओ डब्ल्यू आएंगे तो इसका उच्चारण आउ से करते हैं। टी से त, ओ डब्ल्यू से आउ, यन से न, हो गया टाउन। टाउन मीन्स होता है नगर, टाउन। उसी तरीके से ब्राउन, बी आर कॉन्सोनेंट है, ओ डब्ल्यू वोवल, यन कॉन्सोनेंट, दोनों के बीच में ओ डब्ल्यू है, तो ओ डब्ल्यू का उच्चारण आओ। बी से ब, आर से र, यन से न, ओ डब्ल्यू से आओ। ब्राउन, ब्राउन में होता है भूरा। अब ओ डब्ल्यू का उच्चारण ओ भी होता है। यस से स, यल से ला, ओ डब्ल्यू से ओ। ओ डब्ल्यू कहाँ पे है? लास्ट में, अंत में। ओ डब्ल्यू जब लास्ट में अंतिम में रहता है तो ओ डब्ल्यू का उच्चारण ओ से करते हैं। अब इसी तरीके से फॉलो में भी ओ डब्ल्यू कहाँ पे है? लास्ट में। लास्ट में ओ डब्ल्यू का उच्चारण ओ होता है। यब से फा, ओ से आ, यल से ला, ओ डब्ल्यू से ओ। फॉलो